जनो हमने द्रौपदी स्वयंवर लिया था और अब द्रौपदी चीर में से कुछ आपको सुनाना चाहता हूँ। जब द्रौपदी का स्वयंवर का पता लग गया और ये पता लग गया कि द्रौपदी पांडवों ने ब्याह ली, तो उस वक्त भीष्म, द्रोणाचार्य, कृपाचार्य, विदुर भगत आदि ने कह करके दुर्योधन से और कुछ इलाका पांडवों को दिलवा दिया था। तो जिसको देसी भाषा में 5 गांव भी कहे ऐसे, तो वहां जाकर पांडवों ने एक भवन बनवाने की सोची। अर्जुन का मित्र था बायासुर राक्षस, बड़ा शिल्पी था, वो कारीगर था। तो उसने मायासुर ने एक ऐसा भवन बनाया बहुत विशाल कि जिसमें दुश्मन को सारी चीज उलट नजर आवे। फिर यज्ञ रच दी। यज्ञ में सभी राजाओं को आमंत्रित कर दिया। उस यज्ञ में कृष्ण जी भी चले गए, कौरवों की तरफ से दुर्योधन, और उधर से चंदेरी का राजा शिशुपाल भी आ गया। तो यज्ञ में जब दक्षिणा का सवाल आया कि किसके हाथ से दिलवाई जाए, तो कृष्ण को पता था दुर्योधन के हाथ में कुबेर रेखा है, कुबेर की दी हुई रेखा, जिससे देने वाला कितना ही धन लुटाओ लेकिन वो धन लुटेगा नहीं, वो उतना ही रहेगा। तो दुर्योधन ने अपने हाथ से उनकी खूब माया लुटाई, लेकिन ये एक पाई भी नहीं घटी। और फिर कृष्ण की शिशुपाल की वहां कहासुनी होगी। 100 कसूर माफ करके कृष्ण ने 101वीं गाड़ी पर शिशुपाल का वध कर दिया, सिर तार लिया। सभी राजे अपने अपने राज में चले गए। जब दुर्योधन चलने में गया तो धर्मपुत्र कहने लगे, भाई 2 रोज और रुक जाओ, तुमने हमारा भवन तो देखा ही नहीं। इंद्रप्रस्थ दरबार में पांडव करे विचार, यज्ञ सपूर्ण हो गई जालिए कृष्ण मुरार। यज्ञ सपूर्ण होए युधिष्ठिर फूले नहीं समाते हैं, नेगी जोगी विदा करे सब अपने घर को जाते हैं। दुर्योधन जब चलने लगा तो रोज उसे ठहराते हैं, भीमसेन को पास बुला कर धर्मपुत्र बतलाते हैं, तुम सैर कराओ भाई को, ये भवन देखना चाहते हैं, चल भैया जल्दी साथ मेरी, क्या दृश्य तुम्हें दिखलाते हैं। तो अब भवन देखने के लिए आगे आगे भीम और उसके पीछे पीछे दुर्योधन। जब भवन में बढ़ा तो उसको तो नजर दूसरी चीज आनी थी। पहले भीम उसको यूं कहने लगा, वो चाल के सैर करो भाई, बने रहा भवन विशाल, चाल के सैर करो भाई। मायासुर की चित्रकारी वारी माया रची हुई, पावेंगी सब आंखें अंदर सुंदर मूर्ति खींची हुई। देखो भीतर बार घूम धूम सारे मची हुई, देखो भीतर बार घूम धूम सारे मची। बड़े ठाठ लगे शाही, नक्शे में करया कमाल, चाल के सैर करो भाई, विशाल चाल के सैर करो भाई। दरवाजे अनेक देख सकल तारे बेड़े
हुए, मरमर के सतून खंबे लंबे लंबे गहरे हुए, सजावट सुनहरी गहरी बेल बूटे पड़े हुए, छत कैसी चमकाई जड़े, हीरे मोती लाल चाल के सैर करो भाई, गर्मी सर्दी जोर शोर छे और तू न्यारे देख, बिजली की चमकार धार बादल से फवारे देख, वायु की सुगंध मंद मौसम के तरारे देख, वायु की सुगंध मंद मौसम के तरारे, छत कैसी चमकाई जड़े, हीरे मोती लाल चाल के सैर करो भाई, भूल मूल सही रास्ता मिले कोन्या, मार लो जगदीश शीश पेश करती चले कोन्या, कहता है संसार यार होर हार टले कोन्या, कहता है संसार यार होर हार टले, कहीं करके चतराई हो रचा कल का जाल चाल कैसे करो भाई, बन रहा भवन विशाल। तो आगे आगे भीम और पीछे पीछे दुर्योधन, दुर्योधन को तो सारी चीज उलट आई नजर आई, राही थी लेकिन वहां खाई दिखी, ऊपर के कूद गया, आगे खुशकी थी जल पानी नजर आया, अपना जामा जो पहन रहा था वो जामा ऊपर चढ़ा लिया और जूते हाथ में ले लिए, बोला ठहर भीम भैया चलना बेकार है, देता दिखाई आगे जल बेशुमार है, तुम भागे जाते हो मगर मुझे रास्ता ना पाता है, मुझे इधर देखता हूँ उधर पानी ही नजर आता है, खाता है जल भय दरिया की धार है, देता दिखाई आगे जल बेशुमार है, था उड़े खुशकी थी, सूखा था उड़े तो उसमें से निकल के जूते पहन लिए और वो जामा नीचे कर लिया, लेकिन आगे पानी था जिसको खुशकी समझ रहा था, उसमें जा बढ़िया का न्यू क्या धोखेबाजी थी, बोला क्या धोखेबाजी थी, ये जामा सेम से ढाया डर के, आगे भी खुशकी है कौन बुला जाता पानी भर के, फिर गिर के नहीं बोलिया डूबना क्या यार है, देता दिखाई आगे जल बेशुमार है, आगे पानी था उसमें ढे पड़ा, बोले रे क्या धोखेबाजी कर रखी थी यार, बोले ये आगे भी छलका मुझे कोई दृश्य दिखता ताजा, इब गलती ना खाऊं हो लिया ठीक ठीक अंदाजा, ये सही दरवाजा जाने का बाहर है, इब तो भाई मन दरवाजा पा गया, इब तो मैं लिख लूँ गाड़े थे, लेकिन वहाँ था क्या, रोगन का चमकारा था जिसको वो दरवाजा समझ रहा था, असलियत में दीवार थी रे, जाकर सिर मारा उसके सिर फूट गया, ये बोले हो चोट लगी तन में खोपड़ी पहले ही खुजलाती थी, जिसे शीशा समझूं था शकल अपनी चमक जाती थी, आती थी नजरा नकली दीवार है, देता दिखाई आगे जल बेशुमार है, जगदीश जहाँ राही वहाँ खाई दिल में बसती है, जिसे खुशकी समझ रहा जान वहाँ दल दल में दसती है, और हंसती है द्रौपद मस्ती सवार है, देता दिखाई आगे जल बेशुमार है, द्रौपदी जोड़ी में बैठी हुई सब कुछ देख रही थी, और द्रौपदी से फिर नहीं रहा गया, इस पिछले की तरफ थी 100 साल पहले मुझे तुमसे प्यार था, कल भी रहेगा, और ये चौकलिया है, इसकी तरस गाय कोई भी ले सकता है जो असली बैठे, माँ पे बेटी पूछ पिता पे कहती दुनियादारी, अंधे के घर अंदाजन में कितना टक्कर मारी,
बाप भी अंधा आप भी अंधा चलता ठोकर खा के राई कितने खाई दिखी कुछ गाथ बचा के जित दल दलते बचना चाहिए तू फंसा बीच में जाके असली समझ डरे नकली ते देख लिया आजमा के और क्यों हंसी करवाई आके के थूके नर नारी अंधे के घर अंधा जन्म किस्सा टक्कर मारी खुशकी देख चढ़ाली दोती दिखे बंदूक छिड़ गए जल की भरी झील ना दिखी सुधा जूतियां बढ़ गए गई माथे की फूट ये पर क्यों से पत्थर पड़ गए नहीं किसी का दोष कर्म से ये पिछले पाप उगड़ गए के आख्या में जा रहे अड़गे ना दिखी चार दीवारी अंधे के घर अंधा जन्म कितना टक्कर मारी उलट पुलट रहा देख ठिकाने नहीं दिमाग तुम्हारा दरवाजे को शीशा समझा रोगन का चमकारा दोनों तरफ रास्ता फिर भी मार्ग ढूंढा न्यारा असली चौखट समझ पड़ने लगे खाई गलती भारा तने बिन दरवाजा जा सर मारिया या भीत फोड़ दी मारी अंधे के घर अंधा जन्म कितना टक्कर मारी ने बोली टाल राख जगदीश चंद्र बस इतने में सर जागा आगे माया रची इसी तू देख देख डर जागा सेम किसे कुएं जेरे में दिखे बिन गिर जागा और कितकी सैर करेगा दौर हमारे सर होकर मर जागा सुन सुन के तेरा दिल भर जागा दिखे बिन लाचारी अंधे के घर अंधा जन्म कितना टक्कर मारी बस छड़िया है दुर्योधन का तो बाकी नहीं रही गात में और इसकी तर्ज है अबे लेके पहला पहला प्यार भर के आंखों में खुमार जादू नगरी से आया है कोई जादू तजदिया सैर करने का ख्याल भैया जल्दी बाहर निकाल मेरे दिल को सताया पाया जादू का कहला होती खबर जो पहले यहाँ पर ना आता फंस गया बेघन में भी निकल ना जाता ये तजदिया सैर करने का ख्याल भैया जल्दी बाहर निकाल मेरे दिल को सताया पाया जादू का कहला तजदिया सैर करने का ख्याल भैया जल्दी बाहर निकाल मेरे दिल को सताया पाया जादू का किला होती खबर जो पहले यहाँ पर न आता फंस गया गगन में निकला न जाता होती खबर जो पहले यहाँ पर न आता फंस गया गगन में निकला न जाता ओ माथा होया खून से लाल सिर भी फूटा हो गया घाल धोखा तुमने करा क्यों मेरे साथ में भला तजदिया सैर करने का ख्याल भैया जल्दी बाहर निकाल मेरे दिल को सताया पाया जादू का किला सोची जो तुमने मेरे मन में भी आली सैर कराई भाई घाट ना घाली चली खूब कपट की चाल आ गया मेरी समझ में हाल कर कर ठट्ठे रहे क्यों मने जलते न जला मेरे दिल को सताया पाया जादू का किला हंसती है द्रौपद मुझे देख लकारी होते जख्म मेरे सीने में कारी भारी गगन का जाल मन में खुशी हुए कंगाल सारी मस्ती में दूंगा कभी मिट्टी में मिला अपने ही हाथा काटे खुद में ही बो गया देख सभी कुछ तुमको जगदीश सो गया हो गया पास थारे धनमाल बन के हक लेके भोपाल ले ली जग में भलाई मेरा काट के गला मेरे दिल को सताया पाया जादू का किला तो बोले बस भाई देख लिया भवन मानस मारने का ठीक इंतजाम सारे तो उसमें से निकल के और धर्मपुत्र के पास आ गया धर्मपुत्र कहने लगे भाई देखा भवन ने बोला भाई देख लिया मैं देव चालू सू राम राम तो दुर्योधन के आग लाग रही थी तरस बता दो बोला रे ओली राम राम फिर के देखा भवन तमाम मानस मारण का इंतजाम ना ठहरण का काम हुई त्यारी रे डटा
नहीं जा बोली राम राम फिर के देखा भवन तमाम मानस मारण का ना ठहरण का काम हुई प्यारी रे डटिया नहीं जा थरा सुधरिया मेरा काम बिगड़ गया फर्क मारे थरे दिला में पड़ गया फर्क मारे थरे दिला में पड़ गया जड़ गया सारा मेरा गरूर हंसते खड़े रहे तुम दूर माथा हो गया चकना चूर आए पिट गया बिना कसूर चोट भारी डटा नहीं सा ये बोला थरे अभिमान होया नो दिल में बराबर ना हमारी बिटिया पल में बन बैठे सम्राट लागे धन माया के ठाठ दे दिया हमने राज और पाठ इब कर दूं 12 बाट मने न्यू धारी डटा नहीं जा न्यू कह के चाल पड़ा और फिर रास्ते में ख्याल आया कि इनकी माया इतनी लुटाई और फिर भी एक में पाई नहीं घटी ये कारण के था इनकी माया बहुत लुटाई ये में भी घटी नहीं एक पाई लाई लगी कोन्या आग घी के चसते रहे चराग इनकी क्यों गई किस्मत जाग पर सोगे मेरे भाग नींद छारी डटा नहीं जा कटे बीमारी घर पर चल के शरीर की ढेरी होगी चल के मिलके प्यारे मंत्र यार सुखनी कर दुशासन त्यार इनको दे धरती के मार कर जगदीश बेचार सुनी सारी डटा नहीं जा ख्याल आया चंडाल चौकड़ी से मारी दो चंडाल चौकड़ी में कौन दुर्योधन दुशासन शकुनी और कर्ण कि सारे मिलकर इनका इंतजाम करेंगे उदास से रहा जिस वक्त अपने दरबार में गया तो चंडाल चौकड़ी इसका स्वागत खातर तैयार थी आगे देखा भाई तो उदास आया है क्या कर रहे न बोला वो चंडाल चौकड़ी ने कर लगे रहा दुर्योधन बतला दे के बीमारी से तरह इसके तर्ज है ऐदल मुझे बता दे तू किस पे आ गया है ये तो गाने वाला के गाँव ने गाने वाला गाँव पुराना गाना दुर्योधन बतला दे के बीमारी से तेरे क्यों चेहरे पे आज उदासी छारी से तेरे दुर्योधन बतला दे के बीमारी से तेरे क्यों चेहरे पे आज उदासी छारी से तेरे क्यों आंख भरी जल में क्यों आंख भरी जल में सोच फिकर कुछ रे सोच फिकर कुछ चलता दिल में भारी से तेरे क्यों तेरे पे आज उदासी छारी से तेरे बोले चाह में भर के गया यहाँ व्याकुल होके आया क्या वस्तु ली देख रहा जो स्वयं बम छाया राजपाट धनमाया घर पर सारी से तेरे क्यों चेहरे पे आज उदासी छारी से तेरे कड़वा वचन उठा ना जाके क्या किसे भाई का और क्या हो गया बदनाम काम कोई लोग हसाई का भाई भूखा नहीं लुगाई का घरा नारी से तेरे क्यों चेहरे पे आज उदासी छारी से तेरे खेल कूद रंगरास नशे में जो तबीयत टुल्ली साज बाज पे गाना सुन ले जा नफ्ता भूली जगदीश चंद्र एक मामूली प्रचारी से तेरे क्यों तेरे पास उदासी छारी ये शब्द गाए कौन था आपे गा
पुतली गली बातें बताएगी असली के लिए खेल कूद रंग राग नशे में जो तबीयत टुल्ली साज बाज पे गाना सुन ले जा दफ्ता बोली जगदीश चंद्र एक मामूली प्रचारी से थरे क्यों चेहरे पे आज जैसी छहरी से उनकी बात सुनकर चंडाल चौकड़ी की और दुर्योधन यूं कहने लगा भाई तार नहीं सकते मेरे दिल के बुखार को जिंदगी से मौत प्यारी दुखिया बीमार को आज मेरे मन के बिरवे सींचे बिना सूख रहे कर दो तुम तमन्ना पूरी दिल के घाव दुख रहे स्वयं तुम भी फूक रहे क्रोध के अंगार को जिंदगी से मौत प्यारी दुखिया बीमार को आबरू जलील हुई पांडवों में आज मेरी ओझा जो बताऊं कभी द्रौपदी मोहताज मेरी आई नहीं लाज मेरी आज बदकार को जिंदगी से मौत प्यारी दुखिया बीमार को धोखे से फुड़ाया सिर को दिल लगी उड़ाती रही बेटा देख खून मेरा आप मुस्कुराती रही और तन्ने देखे जाती रही फोड़े क्यों दीवार को जिंदगी से मौत प्यारी दुखिया बीमार को अंधे का बताया अंधा छोटा मुंह बड़ी बात हुई कोई ना जगदीश अपना मुश्किल कटनी रात हुई भला उनकी के औकात हुई मैं फूक दूं संसार को जिंदगी से मौत प्यारी दुखिया बीमार को तो इनमें सुकनी बड़ा चालबाज था इनका मामा ने बोला भाई न्यू पार नहीं पड़ेगी मैं बताऊंगा बदला लेने का तरीका कि तेरे देश की दौड़ सुकनी छड़िया ने बैठ से भी समझाए दुर्योधन से बोलिया मेरी बात को मंजूर करो अंदर रख द्वेष बाहर शोक चिंता दूर करो मिलेगी सफलता कार्य छड़ का तुम जरूर करो विदुर जी को भेज उनको प्रेम से बुलाना चाहिए द्रौपदी सहित पांचों को हथनापुर में जाना चाहिए आना चाहिए भेज दो निमंत्रण से भोज का बहाना चाहिए और ऐसा जतन बनाना चाहिए वो आ जाए तुरंत बुलाए सुकनी छड़िया ने बैठ से भी समझाए भाई से भोज बनाओ और उनको यहाँ बुलाओ और फिर मेरे हाथ देखियो तो बोले तू क्या करेगा ने बोले करेंगे स्वागत सारे धर्मपुत्र राजी हो जा दिल में हो उमंग लहर खेलने की ताजी हो जा चौसर का है शौक उसको हार जीत की बाजी हो जा देखना फिर हाथ मेरे जुए में कमाल करूं राजपाट छीन सारा पल भर में कंगाल करूं द्रौपदी सहित पांचों का हाल से बेहाल करूं उस पुष्कर जैसी मिसाल करूं तुम कर लियो मन के चाहे सुकनी छड़िया ने बैठ से भी समझाए बुजुर्ग को बुला के कहा आप इतना काम करो पांडवों को लाकर हाजिर यहाँ पर सुबह शाम करो करना मत विलंब उल्टे आके ही विश्राम करो आज्ञा पाके चाल दिए विदुर ने ना देर करी पहुंचे जब नगर में सबने फूला की बखेर करी आओ जी महाराज आज कैसे हम पर मेर करी हाथ जोड़ के टेर करी और चरण आशीष झुकाए सुकनी छड़िया ने बैठ से भी समझाए पॉइंट के पॉइंट चला करता जमाने पॉइंट से पॉइंट कदे ढूंढते बोल जाता कदे ढूंढते बोल जाता अर्घे से लगाए पांचों बेटा आशीर्वाद मेरा देख कर प्रफुल्लित तुमको हो गया जलसाद मेरा व्याकुलता न सहन करता मन पंछी आजाद मेरा अथनापुर बुलाया तुमको होगा खुफिया राज कोई चलना हो जरूर लेकिन सोच लो इलाज कोई बेईमानी का जाल तुम पर डाल धोखेबाज कोई लारे गुप्ती साज कोई जगदीश बुलावन आए उनको बता भी दिया भाई चल मैं आया हूँ चलना तुमने जरूर पड़ेगा लेकिन चलिए इलाज से कोई बेईमानी का जाल तुम्हारे ऊपर पर्स कैसे अब धर्मपुत्र यूं कहने लगा दिल तो ये कहता है चलना ना चाहिए बुलाते हैं भाई तो टलना ना चाहिए दो मन हो गए धर्मपुत्र के क्या रच दे कपट कोई दिल तो यूं धड़के बिस्यर पाया जिसने रहता है लड़के और रहे तो बुरे से दूर बिछुड़ के मिलन आना चाहिए दिल तो ये कहता है चलना ना चाहिए कड़वा भी मिलता है मीठे फलों में फिर मन फिर पलट गया कि कड़वा भी मिलता है मीठे फलों में बुद्धि ना होती है दुर्जन खलों में और कई सुने बिन फर्क दिलों में डलना आना चाहिए दिल तो ये कहता है चलना आना चाहिए उठती है शंका फिर इस मन में क्या क्या मुसीबत झेली ना तन में इब्सान पूछ के सह मगन में चलना आना चाहिए
दिल तो ये कहता है चलना न सही। आखिर में फिर यूं कहने लगा, दिल न्यारा और दुनिया न्यारी, बात सही जगदीश तुम्हारी, मैं छोड़ पड़ा होया पत्थर भारी, हिलना ना चाहिए। दिल तो ये कहता है चलना न चाहिए। दिल न्यारा और दुनिया न्यारी, बात सही जगदीश तुम्हारी, छोड़ पड़ा होया पत्थर भारी, हिलना ना चाहिए। दिल तो ये कहता है चलना ना चाहिए। अब इधर जी कहने लगे, देखो भाई चलना तो तुम्हें पड़ेगा, लेकिन इलाज से, इंतजाम से चलना, चौकस रहना है। अब पांचों भाई और द्रौपदी साथ में हथनापुर में आगे विदुर जी के साथ। छड़िया सुकनी ने बड़ा अच्छा इंतजाम कर रखा, बड़ा अच्छा स्वागत करवाया उनका, सभी ने स्वागत कराया, बड़े प्यार से बोले, उनको बड़े प्रेम से भोजन करवाया। और फिर शाम के समय में सुकनी ने बागीचे के अंदर चौपर सार बिछवा दी पहले, और फिर उनको बहाने से ले गया कि चलो बागीचे की सैर करेंगे। भाई बागीचे में ले गया, सारे घुमाता फिराता, और आखिर में उस चौपड़ के ऊपर ले आया। सुकनी ने कर लगा, रे भाई धर्मपुत्र, रे चौपड़ सार बिछली लिया, दो बाजी लगाओगे। बोला मामा मन ने तो कोई ढाला नहीं रहा खेलने का। क्या ढाला नहीं रहा है, तो राजे महाराजाओं का काम है, खेलेंगे दोनों। ने बोला खेल लोगे, खेल लगा तू हार जाएगा। फिर ने बोले उसको चल, कौरवों की तरफ से मैं और पांडवों की तरफ से तू, हार जीत की बाजी होगी। अब दोनों वहां खेलने लग गए। क्या धर्मपुत्र ने बोला, सदा धर्म की जीत जगत में, धर्मपुत्र से नाम मेरा। सुकनी ने बोला, अरे दूर धर्म तो मछलिया, सुकनी ना हारने का काम मेरा। ऊपरा तली जी, हे भगवान तेरा शरणा लेके पहले पासे डाल दिए। ये बोला, यह बेईमानी तेरा आसरा बिछा कपट के डाल दिए। मोर शर्फी मणि कणी मन लगा, बहुत धनमाल दिए, डर गया पासा देख तमाशा, तब जीतने का ख्याल दिए। पहला वार जीत गया मामा, देख लिए इंतजाम मेरा। ने बोला, अरे सारे वार पड़े तेरे झूठे चैलेंज से, श्रेयाम मेरा। राजपाट दिया लगा मने यू दाव जीत का पक्का से। ने बोला, कितना हो गया, तू चौड़े हारा, तेरा दुआ मेरा छक्का से। फौज खजाना टेक दिया मने, ना कुछ बाकी रखा से। सुकनी ने बोला, पिटी सार ना पड़े पार, फिर ठाली ऊत को धक्का से। बेशक ऊत बता मामा, तू गंगा जैसा धाम मेरा। ने बोला, भाई धाम का होता है, राम का हो, दिल होता नहीं मुलाम मेरा। एक दिल मुलाम नहीं हुआ, ये तो हार जीत की बाजी है। ने बोला, मैंने चारों भाई लगा दिए, बस इबके निश्चय हारा तू। फिर भी काने तीन तेरे मेरे देख लिए, पवारा तू। मैंने आपा भी ला दिया जुए में, दे उल्टा सारा तू। तेरा आपा भी मैंने जीत लिया, इब दे धरती का मारा तू। मैं हो गया खाली हाथ गाठ का, तार लिए चाहे चाम मेरा। ने बोला, अरे एक वस्तु ली राख तने, और सब धनमाल तमाम मेरा। बोला, भाई एक चीज राख ली और तो सारा मेरा हो गया। धर्मपुत्र ने बोला, कौन सी चीज, कौन सी वस्तु बता मैंने, जो बचा तेरे ते राखी से। ने बोला, क्यों मायूस होया इतना, तेरे पास द्रौपदी बाकी से। मायूस के उदास ने, इतना उदास क्यों होया, तेरे जोरे द्रौपदी बाकी रह रही। मत द्रौपद का नाम लिए, ये जुल्म शतम ना लाकी से। ने बोला, कोई फड़िया जा, कोई दड़िया जा, खेल करम की चाकी से। पांचों भाई दड़े तने, जगदीश छुट्या घर गाम मेरा। ने बोला, तू रोता और मैं हंसता, घना राजी हो रहा राम मेरा। दुर्योधन पर खबर कर दी कि पांचों के पांचों जीत लिए, द्रौपदी भी जीत ली। तो दुर्योधन कहे ही, राजघाट में सीड़क होगी, काम नहीं घर माई का। गया मेरा दुख हरा पड़ा था, मैं फूट गया थारी लुगाई का।
यज्ञ रचते फिर रहे थे, घरा बुला शिशुपाल जिशाने आप मराते फिर रहे थे। नहीं किसी की कदर करी हमें ठोकर खाते फिर रहे थे, माया रूपी सवार थे तुम्हें शेखी गते फिर रहे थे, माया रूपी सवार थी तुम शेखी गते फिर रहे थे। मन दिखाते फिर रहे थे, ये भवन दिख जा भाई का, गया मेरा दुख आया पड़ा था, फूक्या थरी लुगाई का। तो बोला मैं हो रहा था दुखी, द्रौपद ऐश लूटती दिखे थी, मेरे बल्ली तन्ने लगे ना थारे खाज उठती दिखे थी। मैं रोऊं तुम्हें द्रौपद की ना हंसी छूटती दिखे थी, और माथा फूटिया मेरा डांडने भी फूटती दिखे थी, खाल चूटती दिखे थी, मैंने पकड़ा समझ कसाई का, गया मेरा तो खड़ा पड़ा था, फूक्या थारी लुगाई का। 500 बंधे वचन में आज मेरे आगे बोल नहीं सकते, अंधा मने कहो थे तुम भी नेत्र खोल नहीं सकते, बन के मेरे गुलाम कहीं बिन आज्ञा डोल नहीं सकते, राजपाट लिया जीत थराई ले तुम मोल नहीं सकते, बचा जंग का ढोल नहीं सकते, ना कारण रहा लड़ाई का, गया मेरा तो खड़ा पड़ा था, फूक्या थारी लुगाई का। बोला प्रार्थ का मैं या द्रौपद को मन की प्यास बुझाऊंगा, भरी सभा में सबके सम्मुख नंगी उसे नचाऊंगा, ऊपर ने मुठारी थी आज उसकी नार झुकाऊंगा, महारानी के लावत ही दासी बनी दिखाऊंगा, और बदला आज चुकाऊंगा जो फल जगदीश बुराई का, गया मेरा तो खड़ा पड़ा था, फूक्या थारी लुगाई का। ये कोई प्रमाण नहीं, और फिर भी देख कितने काफी चुग लिए जो भूख उड़े गिरे हैं, सारे निशाने उड़े। ये न्यारी कविता भी नहीं। हाँ। तो प्रातकामी को हुक्म दे दिया कि प्रातकामी द्रौपद को लिया यहाँ नंगी नचाऊंगा मैं। प्रातकामी कुछ भला था, गया द्रौपदी के पास,